अगर तेरे लोग कोई भी वॉशिंग मशीन में ऐसा आवाज कर रहा है स्क्रीन टाइम, तो इसका सोल्यूशन पूरा इस वीडियो में बतेबो आई तेरे लोग को। तो हे गाइस, हम ये सरसा बस्ती से मिस्टर अब ये लियो सीटानाबाद में ई फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन चेक करेला। तो इसको परचेज किया हुआ मात्र 1 साल वाला हो, और इसमें कस्टमर बता रहा हो कि स्पिन में बहुत ज्यादा आवाज कर रहा था। सबसे पहले हम लोग इसको पावर ऑन कर लेबो, और पावर ऑन करने के बाद इसको स्पिन मोड पे सिलेक्ट कर लिए हो। स्पिन मोड पे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से स्टार्ट कर देबो। स्टार्ट कर दिलियो हो। स्टार्ट करे के बाद कुछ टाइम पानी निकालते हो, उसके बाद चलतो, उसके बाद देखियो का दिक्कत हो। कस्टमर बता रहा है स्पिन टाइम बहुत आवाज कर रहा है मशीन, तो क्या प्रॉब्लम है चेक करते हैं इसमें। तो देख सकते हैं आप लोग के सामने स्टार्ट कर दिए है मशीन को। कुछ टाइम पहले पानी निकालेगा, फिर उसके बाद ये राउंड करेगा इसका टब। तो देखते हैं, वेट करते हैं थोड़ी देर, और वेट करते हैं टब कितनी देर घूमता है। तो घूम चुका है टब, आप लोग के सामने है। तो देख सकते हैं आवाज कितना कर रहा है स्पिन टाइम में। तो इसको अभी हम लोग मशीन को रोकते हैं और इसका डोर खोल के चेक करते हैं क्या दिक्कत है, क्यों आवाज कर रहा है। तो इसका डोर खोल के हम लोग चेक किए इसके टब को हाथ से घुमा के, तो इसका जो स्टार होता है वो टूट चुका है टब का, जिसके कारण ये आवाज कर रहा है। तो इसका स्टार टूटा हुआ है, तो इसको स्टार को हम लोग पेंडिंग लगा दिए हैं, जैसे मशीन था वैसे सेट वेट कर दिए हैं। तो स्टार चेंज करके आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।